अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है मेरे को तमाम भाई खैर वाफियत के साथ होंगे। इस वीडियो का जो सब्जेक्ट है वो है हमारे मोबाइल के बोर्ड्स में जब हम कोई ऐसी चीज़ उतार रहे हैं कि जिसके साथ ये ब्लैक कलर का बॉडी प्लास्टिक मटेरियल होता है और बहुत से भाई परेशान रहते हैं कि जब वो हीट देते हैं तो ये जल जाता है, जल के ख़राब हो जाता है। तो भाइयों को ये समझ नहीं आ रही होती कि हम किन चीज़ों की एहतियात करें या कौन सी ऐसी टिप्स मुफीद हो सकती हैं कि हम बग़ैर उसको किसी किस्म का नुकसान पहुंचाए आसान तरीके से उतार लें और आसान तरीके से उसको दोबारा से उसके ऊपर लगा दें। तो मैं आज आपको एक प्रैक्टिकल वीडियो इसमें दे रहा हूँ कि हम उसमें कौन कौन सी चीज़ों की एहतियात करेंगे, कौन सा मटीरियल इस्तेमाल करेंगे। तो यहाँ पे ये आप देखिएगा कि मोबाइल का ये एक मदरबोर्ड का ये डिस्प्ले कनेक्टर है। थोड़ा जूम करके आप दिखाएं, ये एक डिस्प्ले कनेक्टर है। तो अब ये देख रहे हैं आप कि ये यहाँ पे ये लगा हुआ है। तो मैं अभी आप भाइयों के साथ इसको मैं उतारूँगा और इसी ही जैक को दोबारा उतार के इंशाल्लाह लगाऊँगा। तो उसमें आप जब आप इसको उतारने लगे हैं तो सबसे पहले आपने ये देखें, आपके पास जो टूल है वो हमेशा अच्छी क्वालिटी का होना चाहिए, नॉर्मल क्वालिटी का नहीं होना चाहिए, क्योंकि नॉर्मल होगा तो उसकी ग्रिप अच्छी नहीं होगी। तो इसमें एक तो ये है कि जब आप इसको ग्रिप करेंगे, जब आप हीट दे रहे हैं तो आपने बहुत ज़्यादा ज़ोर इस पर नहीं देना। उसकी वजह ये होती है कि जब आप हीट दे रहे होते हैं तो ये जो इसका दरमियान में ब्लैक कलर का मटेरियल होता है ये नरम होता है हीट से। जब आप ज़्यादा ज़ोर देंगे तो वो बेंड आ जाएगा, प्रिंट डैमेज हो सकते हैं, जैक आपका ये वाला टूट सकता है, ख़राब हो सकता है। तो इसमें टेम्परेचर हमने कितना रखना है, तो मैं अभी ये देखिएगा मशीन मेरी ऑन है, तो मैं इसका टेम्परेचर जो है वो 300 रख रहा हूँ, एयर मैं 3 पे रख रहा हूँ। तो आप 300 से लेके 320 तक जो है वो टेम्परेचर कोशिश करें, इस्तेमाल करें। और इसके अंदर जो दूसरा स्टेप ये है कि आपने इस पूरे जैक को एक अच्छे सोल्डर पेस्ट के साथ पूरे के पूरे जैक को आपने उसको गीला कर देना है। हल्की सी पहले मैं हीट दूंगा ताकि ये हमारा जो जैक है पूरा का पूरा हर तरफ से पेस्ट में डूब जाए। और अब इसमें जो दूसरी एहतियात है वो ये है कि जब हम इसको हीट दे रहे होंगे तो आपने जो हीट गन की नोज़ल है उसको इस जैक के ऊपर आहिस्ता आहिस्ता से मूव करते रहना है। उसको किसी एक जगह पर रुकना नहीं है आपने, आप इसको मूव करते रहेंगे। तो अभी जैसे कि माइक्रोस्कोप की मदद से मैं देख रहा हूँ कि इनकी जो लेग्स हैं वो मेल्ट हो रही हैं नहीं हैं कि नहीं। जब मुझे ये लगेगा कि इसकी तमाम लेग्स हर तरफ से मेल्ट होना शुरू हो गई हैं तो मैं फिर आहिस्ता से इसको एक तरफ से हटाना शुरू करूँगा। तो इंशाल्लाह हमारा जो जैक है वो रिमूव हो जाएगा। फिर इंशाल्लाह ताला मैं आप भाइयों के साथ किस तरह इसको दोबारा से लगाएंगे तो शेयर करता हूँ। अच्छा, इसमें अभी मुझे ये लग रहा है कि ये देखें ये इसकी रिमूव होना शुरू हो गई हैं। तो मैं ये देखें, आप हल्का सा हिला रहा हूँ इसको, मैं ये देखें ये आना शुरू हो गया। तो ये मैं एक साइड से ये देखें ये मैंने जैक उतार लिया। तो जैक मैं आप भाइयों को दिखाता हूँ कि जो मैंने उतारा है, ये देखिएगा आप, ये मैं यहाँ पे रख देता हूँ तो आपको मैं दिखाता हूँ कि ये कहीं से भी अल्हम्दुलिल्लाह डैमेज नहीं हुआ है, बिल्कुल अपनी सही कंडीशन में है। जूम करके दिखाइएगा ज़रा, इसको जूम करें जैक, देखो। तो अभी मैं इसको दोबारा इसको लगा के आपको दिखाता हूँ कि लगाने में भी हमें यही एहतियात करनी है कि इसको कम से कम टेम्परेचर पे लगाने की कोशिश करनी है। तो इसमें अगर एक और चीज़ ये है कि अगर आप इसकी जगह नया जैक लगा रहे हैं, जैसे कि ये डैमेज हो गया, तो फिर आप इसको रीसोल्ड कर लें इन तमाम पॉइंट्स को दोबारा से। और ये इसके साथ एक छोटी सी ये टेप सी लगी हुई है, इसको मैं हटा लेता हूँ ताकि हमें ये लगाने में दोबारा किसी किस्म का मसला ना हो। तो मैं यहाँ पर अब देखिएगा कि मैं हल्की सी पेस्ट दोबारा यहाँ पे लगा रहा हूँ इन पॉइंट्स पे, ताकि ये पेस्ट जो है इन सोल्डर को मेल्ट होने में मदद देती है। ज़्यादा टाइम नहीं लगता, अगर हम पेस्ट का इस्तेमाल नहीं करेंगे तो फिर टाइम हमें बहुत ज़्यादा फिर लग जाएगा। तो इसमें दो तरीके हैं इसको दोबारा से लगाने के, या तो हम इसको पहले रख लें
कि फिर इसको रख के हम हीट दें, तब भी हम इसको एडजस्ट कर सकते हैं। और अगर हम पहले इसको ना रखें और पॉइंट्स को हीट दें, जैसे कि मिसाल के तौर पे मैं आपके सामने करता हूँ, तो मैं अभी इसको हीट दे रहा हूँ। जैसे ही मुझे वो लगेगा कि वो हीट होना शुरू हो गए हैं, तो मैं इनके ऊपर इस जैक को रख के लगा दूँगा। थोड़ा जूम करें, इसको जूम करके दिखाएं, साफ़ करके क्लियर करके दिखाएं ज़रा थोड़ा सा। तो मैं तब तक जैक नहीं रखूँगा जब तक ये मेल्ट ना होना शुरू हो जाए। जब मेल्ट होना शुरू हो जाएंगे तो मैं इस पर हमारे डिस्प्ले कनेक्टर को रख दूँगा। अच्छा, इसके लिए प्रैक्टिस की बहुत ज़रूरत है, और आप जब कनेक्टर को रखेंगे तो कोशिश करें कि उसकी डायरेक्शन का जो है वो ख्याल रखें, क्योंकि अगर आपकी डायरेक्शन गलत हो गई तो उसमें फिर ये होगा कि जो सोल्डर हमारा पॉइंट्स पे लगा हुआ है वो फिर आपका नीचे जो हमारी लेग्स हैं डिस्प्ले की, अगर हमने गलत रखा तो उसके साथ वो कनेक्टर्स की जो लेग्स हैं आपस में शॉर्ट भी हो सकती हैं और ये ख़राब भी हो सकता है। तो मैं एक दफ़ा थोड़ा सा हीट इसको हटा के ठहरें, ये थोड़ा सा गलत हुआ है, हो जाता है। तो वही बात है कि आपने इस चीज़ से परेशान नहीं होना। तो अब ये देखें, अब ये बिल्कुल सही हो गया, मुझे लग रहा है कि ये सही है। तो मैं हल्का सा अब इसको मूव करता रहूँगा। हीट गन को एक जगह पर नहीं रखना, अगर रख दिया तो हमारा कनेक्टर ख़राब हो जाएगा। ये देखिएगा, बहुत आसानी के साथ हमारा जो कनेक्टर है बहुत ही आसानी के साथ बड़े अच्छे तरीके से पॉइंट टू पॉइंट अपने बोर्ड के साथ कनेक्ट हो चुका है। मैं थोड़ा सा आपको इसको साफ़ करके जूम करके दिखाता हूँ। तो मैं यहाँ पे ये ब्रश ले लेता हूँ, इधर थोड़ा जूम करके रखें, जूम करके ये मैंने पेट्रोल लिया है इसकी सफाई के लिए, और ये ब्रश से मैं इसको पहले अच्छी तरह से जो है वो क्लीन कर लेता हूँ। कोशिश हमें यही करनी चाहिए कि जो सफाई है बोर्ड की वो अच्छे से अच्छे तरीके से हो। किसी किस्म का लिक्विड या पेस्ट जो है वो बोर्ड के ऊपर जहाँ भी हम काम करते हैं वो कंपोनेंट्स के साथ ना लगा रहे, उसकी क्लीनिंग अच्छी तरीके से करनी चाहिए। इसके लिए हम पेट्रोल भी इस्तेमाल कर सकते हैं। इसके अलावा कंपनीज़ के भी क्लीनर्स आते हैं अच्छे अच्छे, इसमें आप MBC भी यूज़ कर सकते हैं, थिनर भी इस्तेमाल कर सकते हैं। अभी ये मैंने पेट्रोल से साफ़ किया है और फिर मैं इसको थोड़ा सा कपड़े के साथ खुश कर लूँगा। ये थोड़ा सा जूम करें, ये कनेक्टर आप देखें होंगे। ज़रा माजरा चाहते हैं, ज़रा वीडियो के रिज़ल्ट में थोड़ी डिस्टर्बिंग हो रही थी, तो मैं कोशिश कर रहा हूँ कि इसको क्लीन करके आपको ज़रा दिखाया जाए। ये बोर्ड पकड़ें, बोर्ड पकड़ें। तो जैक जो है वो अपनी जगह पे बेहतरीन लग चुका है। तो उम्मीद है कि आप भाइयों को इस वीडियो से कुछ ना कुछ सीखने को मिला होगा। अगर आपको इस वीडियो से कुछ भी फ़ायदा हुआ है या कोई भी चीज़ आपको अच्छी लगी है, कुछ सीखने को मिला है, तो ज़रूर वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा। दुआ में याद रखिएगा। बहुत बहुत शुक्रिया वीडियो देखने के लिए। जज़ाकल्लाहु खैर। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।